जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं रोहतास किला के बारे में। रोहतास किला बिहार राज्य के रोहतास जिले में स्थित है। इस किले के निर्माण की कहानी काफी पुरानी है। कहा जाता है कि इस किले का निर्माण त्रेता युग में अयोध्या के सूर्यवंशी राजा त्रिशंकु के पौत्र व राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहितराष्ट्र ने कराया था। रोहतासगढ़ किले में कई ऐसे स्थान हैं जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता है। रोहतासगढ़ झरनों के लिए भी प्रसिद्ध है, जो कि कैमूर के पहाड़ियों से पूरब की ओर गिरते हैं और सोन नदी में मिल जाते हैं। रोहतासगढ़ में आकर आप कई स्थानों को एक साथ देखने का आनंद उठा सकते हैं और आश्चर्य देख सकते हैं। यह स्थान पर्यटकों के लिए बहुत ही रोचक स्थल है। त्रेता युग में अयोध्या के सूर्यवंशी राजा त्रिशंकु के पौत्र व राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहितास ने इसका निर्माण कराया था। कहा जाता है कि यह किला कई साल तक हिंदुओं के अधीन रहा, लेकिन 16वीं सदी के दौरान मुसलमानों ने इस पर अपना अधिकार जमा लिया और अनेक वर्षों तक उन्होंने इस किले पर राज्य किया। इतिहासकारों की माने तो स्वतंत्रता संग्राम की पहली लड़ाई 1857 के वक्त अमर सिंह ने यहीं से अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का संचालन किया था। कहा जाता है कि 2000 फीट की ऊंचाई पर स्थित इस किले की दीवारों से खून टपकता था। बताया जाता है कि करीबन 200 साल पहले फ्रांसीसी इतिहासकार बुकानन ने रोहतास की यात्रा की थी। तब उन्होंने पत्थर से निकलने वाले खून की चर्चा एक दस्तावेज में की थी। उन्होंने कहा था कि इस किले की दीवारों से खून निकलता है। वहीं आसपास रहने वाले लोग भी इस बात से सहमत हैं। इतना ही नहीं, स्थानीय लोगों की माने तो कुछ समय तक किले से रोने की आवाजें भी आती थी। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? ऐसे ही हिस्ट्री से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टोनी क्रिएशन को और जुड़ जाएं हमारे साथ, क्योंकि हम हर समय एक ऐसा ही वीडियो लेके आएंगे इंटरेस्टिंग और बहुत ही कम टाइम का, जिससे आपका स्टडी होगा और आप अपनी लाइफ में ग्रो कर पाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है हिस्ट्री के, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं।